गाइज मैं अभी हूँ फोर्ड एंडेवर की सबसे टॉप वेरिएंट स्पोर्ट में। इसमें टोटल आपको 10 स्पीकर्स मिलते हैं हारमन की तरफ से। तो आज इसकी हम लोग साउंड टेस्ट करने वाले हैं कि किस क्वालिटी की आपको इसमें साउंड मिलती है, क्योंकि फॉर्च्यूनर की जो आती है 11 स्पीकर्स JBL की, उसकी भी मैं साउंड टेस्ट कर चुका हूँ। तो सबसे पहले इंजन की इसके इग्निशन को मैं ऑन कर लेता हूँ। तो हो गई ये इग्निशन ऑन। अब मैं इसकी वॉल्यूम को टोटल फुल करता हूँ। आप देख सकते हैं टोटल ग्लास बंद है। तो कैसी लगी आपको इसकी साउंड, हमें कमेंट करके बताएं।